honestly strategize anything because strategies are made of things that you know of or you are expecting. And very honestly, I feel at Big Boss, you cannot expect anything or rather expect the unexpected. So I don't think I really want to be planned, and I think I want to take every step the way it comes and see how it goes. मेरा कोई प्लान नहीं है इस गेम को जीतने का. मेरा बस यही है कि मैंने लोगों के दिलों में बसना है. दैट्स इट. मैं ऑनेस्ट रहना चाहती हूँ और टास्क में भी पूरी मतलब जो किसी के साथ बुरा करेगा ना, मैं उसकी वाट लगाने आई हूँ. और अगर मैं किसी का बुरा करूंगी, नहीं सना तू नहीं करने वाली, मुझे पता है, क्योंकि तूने खेलना ही दिल से, तू स्मार्ट वर्क करती नहीं. और मेरे सामने कोई सेलिब्रिटी बनेगा तो मैं उससे बड़ी सेलिब्रिटी हूँ. ओके, माइंड इट. I think I'm going to miss my family the most, and also the food that is prepared by my mom. And other than that, my mobile phone and meeting my friends, going out, and maybe few of my vices. एक तो अपना फोन मिस करूंगी. 24 घंटे स्नैपचैट पे रहती हूँ, बट इट्स ओके ना. वहाँ पे तो बहुत बड़ी स्नैपचैट होने वाली, क्योंकि सारी दुनिया देखने वाली है ना बिग बॉस. और दूसरा, मैं अपने फ्रेंड्स को मिस करूंगी. मैं मतलब मेरा मेकअप आर्टिस्ट, क्योंकि वो मेकअप करता रहता है ना मेरा, मैं सुंदर लगती हूँ, तो वहाँ पे मुझे खुद को प्रॉब्लम आएगी बहुत. और बाकी सारे जो चिल पिल करते हैं हम सारे फ्रेंड्स, गेड़ी मारते हैं ऑल, वो सारा मिस हो जाएगा. अब तो कहाँ जा रही हूँ आपको पता ही है. बिग बॉस तेरा